हेलो गाइस, वेलकम बैक टू हेवनली बॉन्ड। क्योंकि मौसम काफ़ी बदल रहा है, फ्रीक्वेंटली चेंजेस आ रहे हैं मौसम में, इस वजह से हमको लेके साथ में बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं। किसी को फीवर की प्रॉब्लम, सर्दी, फ्लू, काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं आजकल। इसलिए हमने सोचा आपको प्रॉपरली बता दें कि इसमें क्या क्या होता है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कोल्ड, कफ, फ्लू से कैसे बचाव रखें कि आपके बच्चों को ये सब ना पकड़े। और इन केस ये प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, कोल्ड का फ्लू पकड़ लेता है बच्चों को, तो उसके लिए हमें क्या उपाय करने होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसके बारे में आपको सारी जानकारी दे देते हैं। उसके पहले गाइज आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक करके सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। क्योंकि ये सीज़न चेंज हो रहा है तो ये प्रॉब्लम मोस्ट ऑफ द घरों में हम देख रहे हैं कि किसी ना किसी को ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ताकि सब तक ये रेमेडीज पहुंच सकें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इन केस ये मौसम चल रहा है, घर में किसी और को भी फ्लू या कफ है और बच्चों को उससे कैसे बचाएं। सबसे पहले तो गाइस बच्चों को ठंडी चीज़ों से दूर रखें, फ्रीज का पानी बिल्कुल भी ना दें। हम बच्चों को आरओ का पानी देते हैं, बट इस टाइम पे रेकमेंडेड है ड्यूरिंग बारिश के समय पे, क्योंकि वेदर चेंज है, तो बच्चों को पानी हमें डिस्टिलाइज करके देना है। आरओ का भी पानी आप निकालिए, पहले उसको बॉईल करिए, उसके बाद छन्नी से छान के फिर बच्चों के लिए उसको स्टोर करिए और फिर दीजिए उसको। पानी कहीं भी ओपन में मत रखिए खुला, जैसे एसी से पानी निकल रहा हो, किसी बकेट में आता हो तो उसको इमीडिएटली जैसे ही आप देखें आप उसको जो है कहीं पे भी फेंक दीजिए। भरा हुआ पानी नहीं होना चाहिए जिससे कि मच्छर क्रिएट हो या कोई भी कीटाणु उसके अंदर क्रिएट हो जाए, इससे काफ़ी ज़्यादा फ्लू होने की संभावना हो जाती है। इसलिए हमको पानी से काफ़ी बचाव रखना है। उसके बाद बच्चों को ठंडी ठंडी चीज़ें देना अवॉइड करिए। इनकेस आपके बच्चों को जल्दी फ्लू या कोल्ड कैच कर लेता है तो बच्चों को इस मौसम में कर्ड देना भी अवॉइड करिए, स्पेशली इवनिंग के टाइम पे तो बिल्कुल भी मत दीजिए। गर्म चीज़ें दीजिए, वार्म चीज़ें दीजिए। उसके बाद अगर नहाने की बात की जाए तो क्योंकि इतना फ्लेक्सिबल हो गया है, कभी बहुत ज़्यादा धूप हो जाती है तो कभी एकदम ठंडा मौसम हो जाता है बारिश की वजह से, तो पानी हमेशा जो आपके टैंक या टंकी है उसमें स्टोर जो होता है तो कभी एकदम ठंडा पानी आता है और कभी कभी एकदम गर्म पानी आता है। तो जब बच्चे नहा रहे होते हैं तो रोज़ उनके बॉडी के टेम्परेचर से मैच नहीं होता है, रोज़ अलग अलग टेम्परेचर का पानी आ जाता है, तो इससे भी प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए रिकमेंडेड है कि आप गीज़र ऑन करके थोड़ा सा पानी उसके साथ मिक्स कर लें और हल्का ल्यूक वार्म ही आप पानी को रखिए बच्चों को नहलाते समय, ताकि रोज़ एक ही टेम्परेचर उनका मेंटेन रहे। तो इससे भी आप काफ़ी बचाव रख सकते हैं बच्चों के लिए। साथ में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बाहर की चीज़ों को एकदम अवॉइड करें बच्चों को देने के लिए, क्योंकि इस समय काफ़ी ज़्यादा बैक्टीरियाज बाहर रहते हैं, जैसे कि मच्छर हो गया, मक्खी हो गई, ये सब उड़ती रहती है बाहर के खानों में। और क्या मटीरियल वो यूज़ कर रहे हैं कोई खाना बनाने में हमें बिल्कुल भी नहीं पता है, इसलिए कंप्लीटली घर का बना हुआ खाना ही दें। अब जब घर के बने खाने की हम बात कर रहे हैं तो घर पे भी बना हुआ सिर्फ और सिर्फ फ्रेशली प्रिपेयर्ड खाना ही बच्चों को दें। ये नहीं कि हमने खाना बनाया या कोई भी चीज़ बनाई और उसको फ्रीज में स्टोर कर दिया और बाद में बच्चों को दिया, तो ऐसा भी नहीं करना है। फ्रीज में भी स्टोर किया हुआ खाना इस समय बच्चों को हमें एकदम नहीं देना है और अवॉइड करना है। तो अगर आप ये सारे प्रिकॉशंस लेंगे तो आप देखेंगे कि बच्चों को फ्लू से आप दूर रख सकते हैं, किसी भी तरह के कोल्ड से भी दूर रख सकते हैं। साथ में जो एक इम्पॉर्टेंट मेजर है जो आपको लेना है वो है कि इन केस घर में किसी को भी कोल्ड का फ्लू हो गया है तो बच्चों को उनसे एक डिस्टेंस मेंटेन करके रहें। और इन केस किसी को हुआ है तो वो अगर बच्चों के साथ कांटेक्ट में आ रहे हैं तो मास्क पहन लें और थोड़ा सा दूर रहे। उनके जो बेडशीट्स हैं ये सब हमेशा चेंज करते रहें, जिससे कि बच्चों को ये फ्लू ना पकड़ पाए। तो
ये थे सारे मेजर्स, इनको प्लीज़ डेली लाइफ में बच्चों के साथ अप्लाई करें जब तक मौसम एकदम कांस्टेंट नहीं हो जाता है। उसके बाद गाइस, इन केस हमारे बच्चों को ये कोल्ड या कफ पकड़ ही लेता है किसी तरह से, तो जब थोड़ी छोटी स्टेज में हो तभी हमें उसको क्योर करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं, अगर बच्चों को कोल्ड हो जाता है, तो कोल्ड होता है तो अक्सर गला भर आता है, नाक भर आती है और कंजेशन होने लगता है बच्चों को। तो उसके लिए हमें क्या क्या करना है, तो सबसे पहला तो ये है कि बच्चों को जो आप पानी भी पिलाइए, हल्का गुनगुना पानी पिलाइए, जिससे कि गला क्लियर हो जाएगा और बच्चों को काफ़ी सूदिंग सी फीलिंग आएगी। ठंडा पानी तो एकदम ही नहीं देना है। साथ में जब बच्चों को आप नहला रहे होंगे तभी भी आप ल्यूक वार्म अगर वाटर यूज़ करते हैं तो जितनी भी उनकी नाक भर जाती है तो वो सब भी निकल जाता है ईजिली, सारा मटीरियल। तो उसके बाद हमें क्या करना है, बच्चों को स्टीम देना है। अब बच्चों को स्टीम तो हम वैसे नहीं दे सकते हैं जैसे हम लेते हैं, क्योंकि बच्चे इतने ईजिली नहीं स्टीम लेंगे। तो बच्चों को स्टीम देने का एक बहुत अच्छा तरीका है, आप एक कॉटन का कपड़ा ले लीजिए या कॉटन की हैंकी ले लीजिए टू बी वेरी कन्वीनियंट, और साथ में आयरन यानी कि प्रेस ले लीजिए और प्रेस को आप उससे प्रेस कर लीजिए इस हैंकी या कपड़े को, और उसके बाद बच्चों के नाक के पास उसको रख दीजिए। उससे काफ़ी वार्म फीलिंग आएगी। और एक अलग से हैंकरचिप साथ में रखिए, जिससे कि अगर नाक निकलती है तो उससे आप उसको पोंछ करके हटा दीजिए। उसके बाद आपको बच्चों के चेस्ट पे भी फिर से आप वही चीज़ें रिपीट करिए, आयरन लगाइए हैंकी पे, उसके बाद चेस्ट पे भी उसको रखिए। ये सारे प्रोसेस 2-4 बार तक रिपीट करने। वही प्रोसेस वापस बैक पे भी आपको करना है, हैंकी पे आयरन लगा के और बैक पे भी करिए। इससे कंजेशन को सही करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। साथ में उस दिन में आप इसको 3 से 4 बार करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आप देखेंगे कि इससे आपको बेनिफिट दिखने लगेगा। उसके बाद जो हमारा नाक काफ़ी भर जाती है बच्चों की, उसके लिए सेलाइन ड्रॉप्स यूज़ करें, तो वो नाजो क्लियर के फॉर्म में आपको बाज़ार में आराम से मिल जाएगा। वो बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होता है। आप जब बच्चों की नाक भर जाती है तो उसको बच्चों के नाक में एक एक ड्रॉप डाल दीजिए, वो काफ़ी हेल्प करता है अगर बच्चे सो भी रहे होंगे उस टाइम पर भी। और जब बच्चे सो रहे हैं उस टाइम पे आप कोशिश करिए कि एकदम सीधे ना सोए। बच्चे वैसे पिलोज यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन आप थोड़ा सा उनको सिर ऊपर की तरफ रखें, क्योंकि अगर एकदम लेट जाएंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा कंजेशन हो जाएगी बच्चों को। उसके साथ में जब आप बच्चों को स्टीम दे रहे हो उस टाइम पे एक आता है विक्स का बेबी रब, वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। उसमें आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स होते हैं, तो वो बिल्कुल भी बच्चों को नुकसान नहीं करता है। आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो उसको भी बच्चों के नाक पे, चेस्ट पे और बैक पे आपको लगाना है। साथ में बच्चों के जो तलवे होते हैं पैर के यानी फीट के जो तलवे होते हैं उस पे भी लगा दीजिए, और ये काफ़ी हेल्प कर। सोने से पहले तो आपको बिल्कुल लगाना ही लगाना है इसको, इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो ये सारी चीज़ें आपने कर ली। लेकिन इन केस बच्चों को काफ़ी ज़्यादा फीवर आने लगा, से 100 से ऊपर, इन केस 100 से ऊपर फीवर हो जाता है, कोल्ड कफ रहता है, तो इस केस में आपको क्या करना है, आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर के पास जाना है और उनकी सलाह लेनी है, क्योंकि हम यहाँ बैठ के नहीं बता सकते हैं कि एग्जैक्ट क्या सिचुएशन है। कभी कभी हम उस चीज़ को सीरियसली नहीं लेते हैं, हम सोचते हैं कि बुखार है, बुखार की हमने दवा दे दी, इसके बाद बच्चे का बुखार उतर गया। बट गॉड फॉरबिड ऐसा ना हो, लेकिन इन केस बच्चों को कोई फ्लू पकड़ लेता है, किसी तरह का कोई भी चीज़ जो नहीं होनी चाहिए, तो जब तक आप डॉक्टर से नहीं मिलेंगे, डॉक्टर बच्चे का फिजिकल एग्जामिनेशन नहीं करेंगे, तो वो नहीं बता पाएंगे। तो इसलिए हमेशा ये सजेस्टेड है और मेरी ये रिक्वेस्ट भी है आप सब से कि इन केस बच्चों को ऐसा कुछ होता है कि 100 से ऊपर फीवर है प्लस कोल्ड कफ है, तो तुरंत अपने पीडियाट्रिशियन से मिलिए और देखिए कि वो क्या कहते हैं, जो भी टेस्ट्स कहते होंगे तो आप वो सारे करा के एज क्विकली एज पॉसिबल इन सारी चीज़ों को, जो भी रेमेडीज़ वो बताएं, जो भी मेडिसिन वो बताएं, उसको आप बच्चों को दीजिए, ताकि जल्दी से जल्दी बच्चे आपके क्योर हो जाए। सो गाइज, ये सारी चीज़ें आप अप्लाई करिए। और साथ में गाइज, क्योंकि मच्छर काफ़ी ज़्यादा इस समय हो जाते हैं, तो चिकनगुनिया, मलेरिया, ये सारी बीमारियां काफ़ी ज़्यादा प्रिवेल करने लगती हैं, तो बच्चों को इससे बचाना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और मच्छरों से रिलेटेड सारी बीमारियां और उनके क्योर्स के बारे में ऑलरेडी डॉक्टर हमसे एक वीडियो में बात कर चुके हैं हमारे ही चैनल पे, तो आप प्लीज़ उस वीडियो को चेक करिए। हम कोशिश करेंगे कि उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दें, तो आप उसको ज़रूर चेक करिए, उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो अपने बच्चों की प्रॉपर केयर करिए, साथ में अपनी भी केयर करिए, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट है अगर आप हेल्दी रहेंगे, आप अच्छे रहेंगे, तभी आप अपने बच्चों की अच्छी केयर कर पाएंगे। हमको इतना सारा प्यार देने के लिए बहुत थैंक यू। हमारे वीडियोस को ऐसे ही देखते रहिए, हम आपके साथ जुड़ के आपकी हेल्प करने की बहुत कोशिश करते रहेंगे। अगर नए आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।